क्या आप जानते हैं रेल की पटरियां बिछाते समय उनको आपस में जोड़ने के लिए मात्र इतने से हिस्से की वेल्डिंग कराने में सरकार को 50,000 रुपए का खर्च आता है। और इसमें समय कितना लगता है और इसको कैसे किया जाता है, आइए पूरा प्रोसेस देखते हैं 1 मिनट से कम समय में। सबसे पहले इन दो पटरियों के बीच 25 मिलीमीटर का गैप छोड़ दिया जाता है। फिर पटरियों को एक लाइन में मिलाकर एक मिट्टी से बना साँचा, जिसे मोल्ड कहते हैं, पटरी के दोनों तरफ से इसे सेट कर दिया जाता है। इसके बीच एक छोटा सा गैप होता है। फिर इस साँचे को एक अलग प्रकार के बालू से अच्छे से पैक कर दिया जाता है। फिर इसे पेट्रोल से चलने वाली ब्लोअर मशीन से लगभग 5 से 7 मिनट हाई टेम्परेचर पे हीट किया जाता है। हीट करने के बाद एक मेटल की बाल्टी में लोहे का बुरादा, जिसमें बारूद मिला होता है, भर के इस सांचे पर रख दिया जाता है और इसमें आग लगा दी जाती है। बहुत ज्यादा टेम्परेचर होने की वजह से लोहा पिघल के नीचे गिरने लगता है और उस खाली जगह को भर देता है। फिर अंत में सांचे को साफ करके एक हाइड्रोलिक मशीन का इस्तेमाल किया जाता है और इस पे लगा के सांचे को बीच से काट दिया जाता है। और जब 25 से 30 मिनट बाद वेल्डिंग ठंडी हो जाए तो इसे हथौड़ा मारकर तोड़ देते हैं। फिर वेल्डिंग कुछ ऐसी दिखाई देती है। अब ग्राइंडिंग मशीन का यूज कर इसे एकदम प्लेन कर दिया जाता है। अंत में पटरी कुछ ऐसी दिखती है। इस पूरी प्रक्रिया को करने में टोटल 75 मिनट लगते हैं। तो वीडियो को लाइक कर